एक तोता अमरूद के पेड़ पर रहता है और बैठकर अमरूद खा रहा होता है। तभी एक शिकारी आता है और तोते को बंदूक से गोली मार देता है। तोता जमीन पर गिर जाता है और घायल हो जाता है। शिकारी तोते को मरा हुआ समझकर वहां से चला जाता है। यह सब एक कबूतर देख लेता है और भागता हुआ तोते के पास आता है। तोता कबूतर से मदद मांगता है। कबूतर तोते को उठाकर एक सुरक्षित जगह ले जाता है। तोता बेचारा रोने लगा। फिर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।